हे गाइस, गुड इवनिंग। आज मैं आपको बताऊंगा LG का LED टीवी 22 इंच का। तो उसमें बार बार कुछ ऑप्शन आ रहा है। एक मिनट में आपको दिखा सकते हैं। बार बार ये ऑप्शन आ रहा है, फीचर्स नॉट अवेलेबल। LG का ये फंक्शन नॉट अवेलेबल नाउ। अब बार बार ये ऑप्शन आया, तो आज मैं बताऊंगा कि कैसे आप इसको दूर कर सकते हैं प्रॉब्लम। ये इसका पैनल स्विच पैनल है, तो आप इसको खोल सकते हो। तो यहाँ पे देखिए, ये है ये इसका पैनल स्विच है। यहाँ पे दो छोटे छोटे रजिस्टर लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं। ये ये असेंबली रजिस्टर रहते हैं, तो ये रजिस्टर हो जाते हैं ख़राब। तो देखिए, मैंने ये रजिस्टर निकाल दिया है। ये दोनों रजिस्टर मैंने निकाल दिया है। फिर आप इसको फिटिंग कर दीजिए इसमें। पूरा फिटिंग करने के बाद तो आप देख सकते हैं, मैंने ये कनेक्शन, ये स्विच का कनेक्शन मैंने लगा दिया है। तो हम चालू करते हैं। आप देख सकते हैं मदरबोर्ड है, तो आप देख सकते हैं मैंने पावर लगा दिया इसमें। तो इसमें प्रॉब्लम ये हो रहा था कि वो इसमें जो मैंने अभी वीडियो बनाया था, फंक्शन नॉट अवेलेबल, और उसके बाद फिर अपने आप बंद हो जाता था। फिर ऐसे बंद चालू हो जाता, तो वो स्विच का पिन खराब था। अभी देखिए, आप एकदम कैसे चल रहा है, पिन क्लियर हो गया। तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक एंड शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपको ऐसे ऐसे और टिप्स भी देते रहूँगा। अच्छा, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए एंड थैंक यू।